الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم معزز السامعين الكرام بزرگوں اور دوستوں ابھی خطبے میں جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں پر ایک احسان کا تذکرہ فرمایا ہے۔ یوں تو اللہ تبارک و تعالی کے مسلمانوں پر بے شمار احسانات اور انعامات ہیں کہ نہ ان کو گنا جا سکتا ہے نہ ان کو شمار کیا جا سکتا ہے۔ یہاں جس احسان کا تذکرہ فرمایا اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے اوپر احسان کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے درمیان مبعوث فرما کر تمہارے درمیان بھیج کے، جبکہ دوسری جگہ پر اللہ رب العزت نے فرمایا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہان کے لیے رحمت ہیں۔ اس آیت کے اندر صرف مسلمانوں کے لیے احسان کا تذکرہ ہے، دوسری آیت میں سارے جہانوں کے واسطے رحمت ہے اس کا تذکرہ ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کے بارے میں اللہ رب العزت نے ایک جگہ پر فرمایا ہدل للمتقین کہ قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے، جبکہ دوسری جگہ پر فرمایا ہدل للناس سارے لوگوں کے واسطے ہدایت ہے۔ تو مطلب کیا ہے اس کا؟ تو اصل مطلب یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یوں تو سارے جہان کے نبی ہیں، سارے جہان کے لیے رحمت ہیں، قرآن سارے انسانوں کے لیے ایک ہدایت کی کتاب ہے، لیکن چونکہ اصل فائدہ اٹھایا اس سے ایمان والوں نے، مسلمانوں نے، اس لیے یہاں پر کہا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مسلمانوں کے لیے ایک احسان ہے اور قرآن ہدایت ہے متقیوں کے لیے اللہ سے ڈرنے والوں کے واسطے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دوسری جگہ پر ارشاد فرمایا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد، گواہ اور خوشخبری سنانے والا بنا کر بھیجا، اللہ کی طرف بلانے والا اور روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے۔ روشنیاں الگ الگ انداز کی ہوتی ہیں، کوئی معمولی سی روشنی ہوتی ہے جیسے کہ چھوٹی سی موم بتی کی روشنی ہو، چھوٹے سے چراغ کی روشنی ہو، کچھ اس سے زیادہ روشنی ہے جیسے ستاروں کی روشنی ہے، اس سے بڑی روشنی ہے چاند کی روشنی ہے، لیکن جو سب سے بڑی روشنی ہے وہ سورج کی روشنی ہے کہ جب سورج نکل جائے تو پھر نہ چاند کی روشنی کی ضرورت ہے، نہ ستاروں کی روشنی کی ضرورت ہے، اور نہ موم بتی اور چراغ کی روشنی کی ضرورت ہے، نہ دیگر لائٹوں کی ضرورت ہے۔ بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے کہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو جو ہم نے دنیا میں بھیجا یہ اپنے ساتھ ایک روشنی لے کر آئے، ہدایت کی روشنی۔ اور پھر جس طرح روشنیاں الگ الگ ہوتی ہیں، انبیاء کرام کا مقام و مرتبہ بھی اسی طرح تھا،
कि कोई नबी सिर्फ एक इलाके के वास्ते आए, कोई एक शहर के वास्ते आए, कोई एक मुल्क के वास्ते आए, तो जो जिस अंदाज में मबऊस किए गए, भेजे गए, उनकी हैसियत उसी तरह की रोशनी की थी। कोई छोटी रोशनी लेकर आया, कोई उससे बड़ी और ज़्यादा रोशनी लेकर आया। लेकिन आखिर में हमारे और आपके आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लेकर आ गए तो कुरान ने बयान किया सिराजम मुनीरा। सिराज के असल माने तो चिराग के हैं, लेकिन मुफस्सिरीन ने बयान फरमाया यहाँ सिराज के का मतलब सूरज है, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोशन सूरज बनकर आ गए, कि जब रोशन सूरज निकल गया तो न चांद की ज़रूरत, न सितारों की ज़रूरत, न दीगर रोशनियों की अब ज़रूरत है। अब अगर सूरज निकला हुआ हो, दोपहर का वक्त हो, जब दुनिया बिल्कुल मुनव्वर है, रोशन है, ऐसे वक्त में कोई चराग की रोशनी से रोशनी हासिल करना चाहे, छोटे से बल्ब की रोशनी से रोशनी हासिल करना चाहे, दुनिया उसे बेवकूफ़ कहेगी। बिल्कुल यही हाल है रिसालत का और नबूवत का, कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेकर आ गए, सारे अंबिया की रिसालतें अब मंसूख हो गई। सबकी इज्जत, सबका एहतराम करना ज़रूरी है, सब पर ईमान लाना ज़रूरी है सारे अंबिया पर। अगर एक मुसलमान किसी एक नबी की तोहीन कर दे, किसी एक नबी पर ईमान ना लेकर आए, वो ईमान के दायरे से खारिज हो जाएगा। लेकिन जो अब मसला चलेगा वो किसका? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। जो शरीयत चलेगी वो किसकी? वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत चलेगी। कुरान मजीद की जो मक्की सूरतें हैं, आप अगर कुरान मजीद की मक्की सूरतों का मुताला करें, पढ़ें, तो पता चलेगा कि मक्की सूरतें जो 13 साल मक्की दौर में हिजरत से पहले जो नाजिल हुई हैं, उनमें उमूमन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 तरह के मजामीन को बयान फरमाया। पहला मजमून तौहीद का मजमून है, गुज़िश्ता जुमे में तौहीद के बारे में बयान किया गया। और दूसरा जो मजमून है वो रिसालत का मजमून है, नबुव्वत का मजमून है, कि अल्लाह को एक मानना है और वो अल्लाह को एक मानना है। इसकी तालीम देने के वास्ते अल्लाह तबारक व तआला ने नबियों के सिलसिले को जारी फरमाया और ये सिलसिला चलता रहा। और तीसरा मजमून वो आखिरत पर ईमान लाने का मजमून है, कि इस दुनिया के ख़त्म होने के बाद एक और नई दुनिया है, इस दुनिया पर सब मामला ख़त्म नहीं हो जाएगा, ये आखिरत है। इन 3 मजामीन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरे कुरान मजीद के अंदर जगह जगह में अलग अलग अंदाज में, अलग अलग उसलूब में बयान किया है। जो भी नबी आए वो इसी बात की दावत देते रहे अनिअबुदुल्लाह वत्तकूहु वअतीउन, कि देखो अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो, मुझे नबी बनाकर, रसूल बनाकर भेजा गया है। वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजर, मैं तुमसे पैसे नहीं मांगता, मैं तुमसे उजरत नहीं मांगता, उजरत देने वाली जात वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात है। तो अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का बुनियादी मकसद दुनिया में आने का यही था, वो यही पैगाम देते रहे, यहाँ तक कि हमारे और आपके आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में भेजे जाने का मकसद क्या था? अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद हम सही तरह से समझ लेंगे तो दीगर अंबिया की बेअसत का मकसद भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। अल्लाह के खलील हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अल्लाह तबारक व ताला ने उनको बहुत सारे इम्तिहानात के अंदर डाला और वो सारे इम्तिहानात में कामयाब होते चले गए। उन सब की तफसील का मौका नहीं है। एक बड़ा इम्तिहान जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हुआ, कि जब बुढ़ापे की उम्र में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शक्ल में अल्लाह ताला ने एक बेटा अता फरमाया तो हुक्म हुआ कि इन्हें एक बेआबो गया वादी में छोड़ दो, जहाँ ना पानी का नामो निशान है, ना हरियाली का नामो निशान है, ना इंसान और जानवरों का नामो निशान है, और शायद इंसानों की ज़बान पर उस इलाके का उस वक्त तक कोई नाम भी नहीं था। अल्लाह के हुक्म को पूरा किया, वहाँ छोड़ दिए।
और पूरी तफसील का मौका नहीं। बहरहाल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम वहीं पर बड़े हुए, और फिर जब बड़े हो गए फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। अब एक हुक्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया, क्या हुक्म था? काबतुल्लाह की तामीर का हुक्म दिया कि बाप बेटे मिलकर वो अल्लाह का घर जो पहले से मौजूद था और जमाने के गुजरने की वजह से उसके नामो निशान मिट चुके थे, अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम उसका तवाफ करते रहे थे, अब उसका नामो निशान बाकी नहीं था, दोबारा से उसकी तामीर करें। अब बाप बेटे मिलकर खाने काबा की तामीर में लग गए और उस काबतुल्लाह की तामीर से फारिग हो गए। अब जब काबा की तामीर से फारिग हो गए, सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस मंजर को बयान फरमाया कि काबतुल्लाह की तामीर से फारिग होने के बाद क्या हुआ। खुशफहमी के अंदर मुब्तला नहीं हुए कि मैंने ये कर लिया और मेरे जरिए इतनी बड़ी इमारत की तामीर हो गई जो जमाने से खत्म हो चुकी थी, बल्कि बाप और बेटे ने मिलकर क्या मांगा, क्या दुआ की? रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, के परवरदिगार आपके हुक्म से हमने जो ये इमारत बनाई है इसको कबूल फरमा। इससे उम्मत के वास्ते और पूरे मुसलमानों के वास्ते एक सबक है कि आदमी बड़े से बड़े काम को अंजाम दे ले, बड़ी से बड़ी इबादत कर ले, तो उसे कबूलियत का पुख्ता यकीन ना हो, बल्कि अल्लाह से कबूलियत की दुआ करे कि पता नहीं अल्लाह कबूल करेगा या नहीं करेगा, और अगर कबूल ही नहीं हुआ तो सब कुछ बेकार है। तो कोई भी बड़ा काम जब इंसान करे उसके बाद जो दुआ मांगे अल्लाह रब्बुल इज्जत उस दुआ को कबूल फरमाते हैं, तो उस वक्त पहले उस काम की कबूलियत की दुआ मांगी, फिर उसके बाद देखिए क्या अंदाज है दोनों बाप बेटों का जो नबी है, दुआ की रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक, कैसे अजीम फरमा बरदार थे दोनों। आप बारहा वाकयात में सुन चुके कि जब ज़बह करने का हुक्म हुआ बिला झिझक बेटे को ज़बह करने के वास्ते लेकर चल पड़े हैं, लेकिन उसके बावजूद क्या दुआ कर रहे हैं, ए हमारे परवरदिगार हम दोनों को अपना फरमा बरदार बना दे। इतने फरमा बरदार होने के बावजूद भी दुआ क्या हो रही है, हमें अपना फरमा बरदार बना दे और हमारे औलाद में से भी नेक लोगों को पैदा फरमा, हमारी औलाद को भी फरमा बरदार बना दे। जिस दुआ को असल बयान करना मकसद है कि काबा की तामीर से फारिग होने के बाद जो दुआएं मांगी उनमें एक असल अहम और सबसे कीमती दुआ जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मांगी वो क्या मांगी कि मेरे खानदान के अंदर एक नबी को भेज, और सिर्फ नबी को नहीं मांगा, नबी के भेजे जाने के मांगने के साथ साथ नबी के काम को उनके मकसद को भी मांग लिया और दुआ की वबना वबअस फीहिम रसूलम, कि ए हमारे परवरदिगार एक रसूल इनमें से भेज, और वो रसूल कैसा हो, यतलू अलैहिम आयातिक, जो आपकी आयतों की तिलावत करे। यूँ तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में रिवायतों में है 70,000 नबी आए, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, एक हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, दूसरे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। जितने दीगर अंबिया आए वो सब के सब हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में आए, जिन्हें बनी इसराइल कहा जाता है, और उनका इख्तिताम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर हुआ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में कोई नबी कोई पैगंबर नहीं आया, और वो कबूलियत की दुआ जो खलील ने मांगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब की शक्ल में पूरी फरमाई। क्या मांगा कि पहला मकसद नबी के आने का, यतलू अलैहिम आयातिक, कि जिनके दरमियान उस नबी को भेजा जाए वो आपकी आयतें उनके सामने तिलावत करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का पहला मकसद कुरान मजीद की तिलावत है। आम तौर पर कहा जाता है कि भाई कुरान का असल मकसद कुरान को समझना है, बेशक समझना, और कुरान ये समझने के लिए ही नाजिल किया गया, लेकिन इसका हरगिज ये मकसद नहीं है कि तिलावत की कोई अहमियत नहीं है। अगर तिलावत की अहमियत ना होती तो अल्लाह रब्बुल इज्जत खास इस मकसद को कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में भेजे जाने का पहला मकसद यतलू अलैहिम आयातिक, आपकी आयतों की तिलावत करें, ये ना बयान किया होता। बहुत से लोग
حفاظ کرام جو چھوٹے چھوٹے بچے مدرسوں کے اندر حفظ قرآن کرتے ہیں ان پر طنز کرتے ہوئے, مسلمان ہی ہیں وہ کہتے ہیں ارے بھیا اسے طوطے کی طرح رٹنے کا کیا فائدہ, حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فضائل کو بیان فرمایا, حفاظ کرام کی عظمت اور فضیلت کو بیان فرمایا ہے. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت قرآن کی عظمت اور فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ہر حرف پر اللہ تبارک و تعالیٰ 10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں, اور پھر فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم پورا ایک حرف ہے, بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف, یعنی ایک بندہ اگر الف لام میم کہے ایک سیکنڈ لگا اس کو پڑھنے کے اندر اس پر 30 نیکیاں ملیں گی. اب بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 30 نیکیاں جو بتائی ہیں کیا سمجھ کر پڑھنے کے واسطے ہیں؟ اگر آپ نے قرآن پڑھا ہوگا تو جانتے ہوں گے کہ الف لام میم ترجمے کے قرآن میں اٹھا کر دیکھیں یا کسی تفسیر میں, کسی مترجم نے کسی مفسر نے الف لام میم کا کوئی ترجمہ نہیں کیا ہوگا بلکہ یہ لکھ دیا ہوگا کہ اس کے معنی اللہ جانتے ہیں اللہ کے رسول جانتے ہیں. تو وہ لفظ جس کے معنی امت کو بتائے ہی نہیں گئے اس کے اوپر 30 نیکیاں مل رہی ہیں. اس سے یہ سمجھ میں آیا کہ تلاوت قرآن بھی ایک اہم مقصد ہے اور تلاوت قرآن بھی ایک اصل عبادت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں بھیجے جانے کا پہلا مقصد تلاوت قرآن, یتلو علیہم آیاتک, اور پھر اس کے بعد دوسرا مقصد تلاوت قرآن کے ساتھ ساتھ پھر اس کتاب کو سمجھانا بھی ہے, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ. صرف تلاوت قرآن کافی نہیں ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر عربی زبان آ جائے, تھوڑے عربی گرامر سمجھ لے, عربی قواعد کو سمجھ لے, بس قرآن ہم سمجھ سکتے ہیں. اگر ایسا ہوتا تو جن کے اوپر قرآن نازل ہو رہا ہے, جن لوگوں کے سامنے قرآن نازل ہو رہا ہے, وہ سب کے سب عربی جاننے والے تھے. حضرت جبرائیل قرآن لے کر آ گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سنا دیا, بس کافی ہو جاتا, تعلیم کی ضرورت ہی نہ پڑتی. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے, یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب, تلاوت بھی کریں پھر اس کتاب یعنی قرآن مجید کو انہیں سمجھائیں بھی, حالانکہ وہ عربی جاننے والے ہیں, عربی قواعد کو جاننے والے ہیں, عربی گرامر کو جاننے والے ہیں, اس کے باوجود انہیں تعلیم کا حکم دیا جا رہا ہے. اس سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ قرآن کی تفسیر وہی مقبول ہوگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے, جو صحابہ نے سمجھی ہے, اور جس طرح امت کے سامنے پیش کیا. ہر کوئی ایرا غیرہ اپنی عقل کے ذریعے قرآن مجید کی تفسیر کرنے لگے تو وہ تفسیر مقبول نہیں ہوگی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا دوسرا مقصد وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ, تعلیم کتاب, تعلیم قرآن ہے, قرآن مجید کو سمجھانا, قرآن مجید کو سکھلانا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھلایا. اور تیسرا مقصد وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ, کتاب یعنی قرآن مجید کی تعلیم کے ساتھ ساتھ حکمت کی تعلیم بھی ہے, حکمت کو سکھلانا. دوسری جگہ پر اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, کہ جسے حکمت عطا کر دی گئی اسے بہت بڑی دولت, بہت بڑی بھلائی عطا کر دی گئی ہے. اگر آدمی کے اندر حکمت ہو تو بڑے بڑے مسائل کو چٹکیوں میں حل کر لیتا ہے, اور اگر حکمت, مصلحت اور سمجھ اس کے اندر نہ ہو, چھوٹا سا کوئی مسئلہ آ جائے اس کے اندر حیران و پریشان ہو جاتا ہے. تو اللہ کی جانب سے حکمت کا مل جانا یہ بھی بہت بڑی نعمت اور دولت ہے. تیسرا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا وہ امت کو حکمت کی تعلیم بھی دینا ہے. اور چوتھا مقصد وَيُزَكِّيهِمْ, آپ ان کا تزکیہ کریں, دلوں کی صفائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں بھیجے جانے کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد ہے کہ ان کے قلوب کا تزکیہ کریں, ان کے دل صاف کریں. کیونکہ اگر دل زنگ آلود ہے, دل کے اوپر غفلت کا پردہ پڑا ہوا ہے, تو پھر قرآن مجید پڑھا جائے, حدیث پڑھی جائے, جنت کی نعمتیں سنائی جائیں, جہنم کی ہولناکیاں بیان کی جائیں, کچھ بھی اثر نہیں ہوگا. اس کو علماء نے مثال سے سمجھایا کہ جب کہا جائے بھئی ایک گلاس پانی لے کر آؤ, تو جس سے کہا گیا ہے اس کا سب سے پہلا کام کیا ہے کہ گلاس کو اچھی طرح سے صاف کر لے, اور گلاس اچھی طرح صاف کرنے کے بعد اس میں پانی ڈالے.
अगर गिलास को साफ नहीं किया गया तो फिर चाहे जो पानी डाल दिया जाए, आबे जमजम भी डाल दिया जाए, पीने के लायक नहीं रहेगा। मिनरल वाटर डाल दिया जाए, पीने के लायक नहीं रहेगा। और अगर गिलास को अच्छे से साफ कर दिया गया तो आम नल का पानी डाला जाएगा, वो भी पीने के काबिल होगा। बिल्कुल यही मिसाल दिल की है कि दिल ही साफ नहीं किया गया और फिर कुरान भी सुनाया जा रहा है, हदीस भी सुनाई जा रही है और अलग अलग वाज नसीहत की जा रही है, कुछ भी असर नहीं होगा क्योंकि दिल ही साफ नहीं है। और जब दिल साफ हो जाएगा फिर कुरान मजीद की जब तिलावत होगी वो दिल पर असर अंदाज होगी, अहादीस मुबारक पढ़ी जाएगी, अमल का जज्बा पैदा होगा, जन्नत की नेमतों का तस्किरा होगा, उसके हुसूल की ख्वाहिश पैदा होगी, जहन्नम की हौलनाकियों का तस्किरा होगा, उससे बचने का जज्बा दिल के अंदर पैदा होगा। कब होगा? जब ये दिल साफ होगा। और इस दिल को साफ करने के वास्ते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया के अंदर मबऊस किया गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत के मकासिद में से ये चार मकासिद सबसे अहम हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते अल्लाह के खलील ने मांगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब की शक्ल में इस दुनिया को अता फरमाया। अब ये मकासिद के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस जिम्मेदारी को पूरा किया। किस तरह पूरा किया? कि हज्जतुल वदा के अंदर तकरीबन 1.5 लाख सहाबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहि मजमाइन का मजमा सामने मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे सवाल किया, हल बल्लगतु, कि जो जिम्मेदारी मुझे देकर भेजा गया था, जिस जिम्मेदारी को देकर, क्या मैंने उसको पूरा कर दिया है? एक जबान होकर सहाबे कराम ने जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल, जिम्मेदारी को पूरा करना क्या बात है, आपने तो उस जिम्मेदारी का हक अदा कर दिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला फल्युबल्लिगि शाहिदुल गाइबा, कि जो यहाँ पर मौजूद है वो जो मौजूद नहीं है उन तक इस बात को पहुँचा दे। और फिर सहाबा ने उस जिम्मेदारी को पूरा किया कि वो पूरी दुनिया के अंदर फैल गए और इस्लाम के उस पैगाम को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस पैगाम को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नबुव्वत का जो मकसद था, उस मकसद को लेकर पूरी दुनिया के अंदर फैल गए और पूरी दुनिया के अंदर उस पैगाम को फैला दिया। हमारा हाल क्या है? क्या हमने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दी थी, उम्मत को जो सबक दिया था और जिस मकसद की खातिर आप भेजे गए थे, क्या हम उसको पूरा करने की फिक्र कर रहे हैं? तिलावत कुरान हमारी ज़िंदगी के अंदर कितना है? हम अपना मुहासबा करें, दिन भर में कितना कुरान मजीद पढ़ रहे हैं? अखबार पढ़ रहे हैं, खबरें पढ़ रहे हैं, दुनिया भर की चीज़ें पढ़ रहे हैं, लेकिन कुरान मजीद के वास्ते हम कितना वक्त निकाल रहे हैं? दूसरा मकसद आपका तालीम किताब, कुरान मजीद को समझना। कुरान मजीद को समझने के वास्ते हम क्या कर रहे हैं? अपनी ज़िंदगी के 24 घंटे में से कितना वक्त कुरान मजीद को हम दे रहे हैं? अपने दिल की सफाई के वास्ते हम क्या कर रहे हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर चलने के वास्ते हम क्या कर रहे हैं? आपकी सुन्नतों को पूरा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? वो जो पहले मुखातब थे, जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, उन्होंने तो करके दिखलाया, पूरा किया। और किस तरह पूरा किया? सहाबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने, वो तो इशारे अबरू के मुंतज़िर रहते थे, आँख के इशारे पर हुक्म ना भी दिया जाए उसको पूरा करने के वास्ते तैयार रहते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं और जैसे अगर जगह छोटी हो, मजमा ज़्यादा आ जाए तो आम तौर पर ये देखा जाता है कि लोग सामने बैठ गए और बाद में जो आ रहे हैं, जो दरवाज़ों पर है वो खड़े हैं। ये मजलिस के अदब के ख़िलाफ़ है। जहाँ जगह मिल जाए वहाँ पर बैठ जाना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं, मस्जिद अंदर भर चुकी है, बाद में लोग आए दरवाज़ों के पास खड़े हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इतना फरमाया, बैठ जाओ। एक जलीलुल कद्र सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु, अभी वो दरवाजे तक भी नहीं पहुँचे थे, बहुत पीछे जहाँ चप्पल वगैरह उतारे जाते वहीं पर मौजूद थे, वहीं पर बैठ गए। हालांकि वो भी जानते थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बोलने का ये मकसद नहीं है कि जहाँ है वहीं बैठ जाओ। बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम वहीं क्यों बैठ गए इब्ने मसूद? तो उन्होंने जवाब दिया कि आपका हुक्म आ गया, अब उसके बाद कोई चूचरा नहीं। ये है हुक्म को पूरा करने का जज्बा जो सहाबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के अंदर था। दो सहाबियों का वाकया हदीस में मनकूल है।
कि उनके घर मस्जिद नबवी से थोड़ी दूरी पर थे और वो तिजारत वगैरह करते थे, दोनों हाजिर नहीं हो पाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में। तो दोनों ने आपस में तय किया कि एक दिन तुम तिजारत करो, कारोबार करो, एक दिन मैं करूंगा, जिस दिन तुम खाली हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में जाओ और सुबह से शाम तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाए वो मुझे सिखला देना, अगले दिन जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे वो मैं तुम्हें सिखला दूंगा। ये सीखने का जज्बा सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन का था, सुन्नतों पर अमल करने का ऐसा जज्बा था। सुलह हुदैबिया का मौका है, आपने वाकया सुना कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मक्कतुल मुकर्रमा मुआहिदे को और बातचीत के वास्ते भेजा गया है कि जाकर उनसे कहो कि हम यहाँ लड़ाई झगड़े के वास्ते नहीं आ रहे हैं, हम तो उमरे के वास्ते आ रहे हैं। तो जब मक्का पहुंचे हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उनके चचाजाद भाई मिले और उनको देखा तो कहा कि आप किस हालत में चले आ रहे हैं। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो इज़ार पहन रखा था आधी पिंडलियों तक था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मा असफल मिनल काबैन मिनल इज़ार फिन्नार, कि टखनों का जो हिस्सा कपड़ों से छुप जाए वो जहन्नम में जाएगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम मामूल ये था कि सिर्फ टखना ही खुला नहीं रहता बल्कि और ऊपर आधी पिंडली तक आपका लिबास रहा करता था। लोग मजाक उड़ाते हैं इस तरह कोई लिबास पहने, हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी उसी तरह लिबास पहनकर कि आधी आधी पिंडली तक आपका लिबास था। तो उनके चचाजाद भाई ने कहा कि आप सरदारान मक्का से मिलने के वास्ते जा रहे हैं और इस तरह आपका लिबास होगा तो उन पर गलत असर पड़ेगा, आपकी बात वो कबूल नहीं करेंगे, आप अपने लिबास को नीचे कर लें, क्योंकि अरब के जो आम लोग हैं कुरैश के सरदार हैं वो नीचे लिबास पहनते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दोहरे दामाद ने जवाब दिया कि इन्हें पसंद आए या ना पसंद आए, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को नहीं छोड़ूंगा। हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु किसरा के दरबार के अंदर हैं, फातिहे किसरा है हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ियल्लाहु अन्हु, खाने के दस्तरखान पे लोग बैठे हुए हैं, सारे लोग बैठे हुए हैं वहाँ पर मुआहिदे के वास्ते मौजूद है हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ियल्लाहु अन्हु, एक लुक्मा उठा रहे थे वो गिर गया, प्लेट के बजाय नीचे दस्तरखान पर गिरा। हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस लुक्मे को उठाने लगे, बाजू से किसी ने कोहनी मारी और कहा कि इन लोगों की इज्जतदार लोग बैठे हुए हैं, इन लोगों के सामने ऐसा अमल करेंगे तो आपकी इज्जत खत्म हो जाएगी, आपको कोई मकाम और मर्तबा नहीं देंगे, लोग क्या समझेंगे कि कितने भूखे हैं, एक लुक्मा भी नहीं छोड़ रहे हैं। जो बात हजरत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान फरमाई आबेज़र से लिखे जाने के काबिल है, फरमाया अअतरुकु सुन्नत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिहाउलाइल हुमका, क्या इन बेवकूफों के वास्ते मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ दूं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है कि खाने के दरमियान अगर लुक्मा गिर जाए और साफ करके खाना मुमकिन हो तो उसको उठा लिया जाए, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, इन्हें बुरा लगता है बुरा लगता रहे। तो ये सहाबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहि मजमईन की जिंदगी थी। इसी वाकये में हजरत हुज़ैफ़ा इब्न यमान के साथ हजरत रिबई इब्न आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी साथ में है, वहां पर जब दरवाजे से दाखिल हो रहे हैं क्योंकि लंबा सफर करके आए हैं, चेहरे पर और लिबास पर बहुत ज्यादा गर्दो गुबार है, किसरा के दरबार के दरवाजे पर रोक दिया गया कि यहाँ से शाही लिबास पहनकर अंदर दाखिल हो। उन्होंने कहा नहीं, हम इसी हालत के अंदर जाएंगे। और टूटी हुई तलवार जिस पर कपड़ा बांधा गया है वो तलवार उनके हाथ में है और फिर जो है बादशाह से बातचीत हो रही है उसी अंदाज में, और फिर वो रुअब और दबदबा कायम है। क्यों कायम है ये रुअब और दबदबा? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने वाले थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों पर अमल करने वाले थे। तो ज़रूरत इस बात की है कि जिस तरह हमारे दिलों के अंदर तौहीद अल्लाह की वहदानियत का पुख्ता यकीन होना चाहिए, इसी तरह तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत, तमाम पर ईमान और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की पक्की सच्ची इताअत हमारे दिलों के अंदर जब होगी तब हम कामयाब होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुआ करना बोलते हैं।